अभी बात करेंगे हम कुंडली का 8 बॉक्स यानी कि 8 हाउस का साइन क्या है। 8 बॉक्स जो है उसे माना जाता है कि राहु का घर है। उसके साथ साथ ये एक डार्क होल माना जाता है 8 बॉक्स को। इसके साथ साथ 8 हाउस हमको अनसर्टेन गेन देता है, अनसर्टेन लॉस भी देता है, दुर्घटना का साइन देता है। उसके साथ साथ हमारे लाइफ में हमारे साथ कुछ परिवर्तन, आकस्मिक परिवर्तन भी होता है, उससे उसी घर से ही होता है, उससे हमको पता भी चलता है।